वो एक बूढ़ा आदमी बारिश में टायर बदलने की कोशिश कर रहा है, उसकी मदद करके आता अंकल। हाँ, आप जाके आराम से बैठिए, मैं करता हूँ। ठीक है, थैंक यू बेटा। मोती अंकल इतनी जल्दी टायर बदल दिया? जरा बाहर तो देखिए मैम। कौन है वो? कितनी कारें यहाँ से गुजरी लेकिन मदद के लिए कोई नहीं रुका, पर इतनी बारिश में ये लड़का रुक गया। उसने मुझे अंदर बिठाया और खुद ही टायर बदल ले लिया। सोचो ऐसे संस्कारी बच्चे कहाँ मिलते हैं।